इसके अभी एडवांस भी आने वाला है और मेंस भी आने वाला है जो सेकंड अटेम्प्ट है, तो इसके लिए फिजिक्स के लिए क्या टिप रहेंगे? फॉर्मूले तो फिजिक्स में होते नहीं है। अगर हम ड्रॉप ले रहे हैं तो अपना एक साल बर्बाद कर रहे हैं। भैया आजकल 27-28 साल की उम्र तक तो आदमी को पता भी नहीं होता वो करना क्या चाह रहा है। ये कॉलेज ऐसी चीज है जिसका नाम जिंदगी भर आप लिख रहे होंगे अपने साथ। हाय गाइस, अभी हमारे साथ हैं एजी सर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम सर टू आवर चैनल और थैंक यू सो मच टाइम निकालने के लिए अपने बिजी शेड्यूल में से। सर मेरा पहला क्वेश्चन रहेगा आपसे कि फिजिक्स बच्चों के लिए बहुत टफ होता है, कुछ कुछ के लिए, जैसे मेरे लिए पर्सनली एज ए स्टूडेंट था, तो हम उस चीज़ पे कमांड कैसे कर सकते हैं? जो बेसिक रूल क्या है, बेसिक मंत्रा क्या है? बेसिक मंत्र फिजिक्स का है, गलत या सही के डर के बिना सवाल को अटेम्प्ट करना ही करना है। 1, 2 और 1 से ज़्यादा बार में ही सही सॉल्व होगा, ये मान के ही शुरू करें। तो सर अभी हमने स्टूडेंट से बात की थी, जब हमने आपके बारे में रिव्यू लिया तो उन्होंने बोला कि आप लॉजिकली बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। तो सर उसके पीछे का क्या एक लॉजिक है, क्या एक रीज़न है कि हम फिजिक्स को कैसे इंटरेस्टिंग बना सकते फिजिक्स को तो इंटरेस्टिंग ही होती है। हैं? जी। किसको इंटरेस्टिंग बनाना है? बच्चों को। जी, कि बच्चे उसको और अच्छे से पढ़ें। बच्चे अच्छे से प्रैक्टिस करें और टीचर जो कह रहा है उसको फॉलो करें और आंसर से ज़्यादा इस चीज़ की उसके प्रोसेस पे समझने की कोशिश करें, किस प्रोसेस से आंसर आ रहा है। क्योंकि फंडामेंट फिजिक्स चीज़ों को कम करने के विषय में है। जैसे जैसे फिजिक्स आगे बढ़ती है लॉस कम होते जाते हैं, तो इसका मतलब उनको जितना फंडामेंटल समझ में आएगा उतना अच्छा अपन सवाल सॉल्व कर सकें। एक बच्चों का डाउट होता है कि अगर हम ड्रॉप ले रहे हैं तो अपना एक साल बर्बाद कर रहे हैं, ये शायद एक मिथ है। आई गेस हम करियर के लिए करें, तो उन्हें क्या आप कहना चाहेंगे? भैया आजकल 27-28 साल की उम्र तक तो आदमी को पता भी नहीं होता वो करना क्या चाह रहा है। मतलब आपको कितने लोग बता दूंगा जो आईटी से निकल के 3 साल तक कुछ कर रहे थे, फिर उन्होंने अपनी सारा सब कुछ ही चेंज कर लिया। तो ये 1 साल बर्बाद तो मतलब कोई फैक्टर ही नहीं बचा है लाइफ में। मतलब मुझे याद है जब मैं जेईई की तैयारी किया था तो मेरा सिलेक्शन 12th के साथ हो गया था और मेरी रैंक ना बहुत अच्छी थी ना बहुत खराब थी, ठीक बीच में थी। और एक स्टूडेंट था जो मेरे से पूरे साल पीछे चला था, उसका जस्ट पीछे से 10वीं रैंक पे सिलेक्ट हुआ था। मतलब यदि 24 रैंक थी तो उसका 2390 रैंक था। तो उसने रिपीट किया और अगले साल उसका 60 रैंक आ गया, क्योंकि उसको क्लैरिटी थी कि यार 1 साल में नहीं होता सिलेबस खत्म, 2 साल में। तो वो क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है और कोई फर्क नहीं पड़ता इस चीज से। क्योंकि कॉलेज ऐसी चीज है जिसका नाम जिंदगी भर आप लिख रहे होंगे अपने साथ, डिग्री में जो नाम आएगा। हाँ। तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके अभी एडवांस भी आने वाला है और मेंस भी आने वाला है जो सेकंड अटेम्प्ट है, तो इसके लिए फिजिक्स के लिए क्या टिप रहेंगी कि हमें फॉर्मूलाज पे ज़्यादा ध्यान देना है या न्यूमेरिकल्स पे फोकस करना है? फॉर्मूले तो फिजिक्स में होते नहीं है। यदि आप ढंग से फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो फॉर्मूले होते ही नहीं है, बहुत कम फॉर्मूले होते हैं। तो आपको प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस पे ध्यान देना चाहिए। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम, और बहुत अच्छा लगा आपसे इंटरव्यू करके। बच्चों को बहुत अप्रिशिएशन मिलेगा सर आपके इस इंटरव्यू के बाद। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।